जाए। तभी लड़का लड़की को पैसे दिखाकर उसको एक कागज देता है। उसमें लिखा होता है, अगर तुझे ये पैसे चाहिए तो मेरे दिए हुए एड्रेस पर आ जाना। तभी लड़की रात होते ही लड़के के दिए हुए एड्रेस पर आ जाती है। तभी लड़का लड़की को अंदर ले जाकर लड़की से कहता है, तुझे ना ये पैसे तब मिलेगा जब तुम मेरे साथ एक रात कमरे में सोने के लिए चलोगी। तभी लड़की कहती है, ठीक है, मैं ना तुम्हारे साथ सोने के लिए तैयार हूँ। इतना कहते ही दोनों लड़का लड़की सोने के लिए एक कमरे में जाने लगते हैं। लेकिन आगे जो हुआ। बेटा मुझे इग्नोर मत करना। आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लो और जाते जाते कमेंट में माँ सरस्वती जरूर लिख देना। फिर जैसे ही लड़की दरवाजा खोलती है तो वहाँ लड़की का पति